Welcome to Dilwalon Ki Delhi. It's a pleasure to have you here. Can you please have a mic? Thank you so much. Good evening, everybody. Sir, we all have seen the trailer and we have seen both the trailers. They're absolutely exhilarating. I just want to ask you one thing, that you wear so many feathers in your hat and you never fail to impress. In this movie, you're acting, you're directing, and you're also producing this movie. How do you do all of that? Kaise karte hain aap? I don't know. मुझे अपने काम से बहुत प्यार है तो मुझे काम से डर नहीं लगता. I'm never scared of hard work and I love working hard. So I think उस वजह से हो जाता है थोड़ा बहुत. Wow. We should always keep marching ahead and we should always keep up with the hard work. Thank you so much, sir, for this great message. Now I would like to call the powerhouse of talent here, who has created an impact with all her last performances, and well, she has left us in awe with her character as a co-pilot in this movie. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the very gorgeous Rakulpreet Singh. Rakulpreet, welcome to Delhi. You are looking absolutely stunning here today. Thank you so much. Good afternoon, everyone. Rakul, well, जैसा कि मुझे पता है that you were born in Delhi, right? That's right. So how does it feel to be back here and doing your second trailer launch in the city? It feels amazing. Now when I've done my high school or college दिल्ली से और आज जब मैं CP आ रही थी, so I was telling sir कि मुझे ऐसा लग रहा है college के दिन याद आ गए, because it was then back in college we used to come to CP to have chat. So I got reminded of those days. But it's always wonderful to be back home. And Runway बहुत ही special film है, so the trailer launch of Runway in Delhi is a special moment. Wow, amazing! We're so glad to hear it. Well, Rakulpreet, your character in this movie is looking quite intense. So I would like to know that what all prep went into playing this character. There was a lot of prep. Basically, first where we had a few days of training of understanding the cockpit, because हम लोगों ने real simulator में shoot किया था. We didn't use a set, so it is the real feel of a plane that you all see. So to understand the way that functions, you know, there was a couple of days of training, and then of course we had a captain on set who would make sure that we are using the right language, we are using the right buttons, you know. So yeah, besides that, I think whenever you wear a uniform, आपके अंदर एक sense of dignity आ जाता है. So your walk, your talk, your everything changes, and these are the things. And rest, when I had a director like Ajay sir guiding us through all of it, it was just easy to get into the character. Wow, amazing! Just one last question to both of you. First of all, Ajay sir, what do you like better, playing the actor or the director? I can't choose. You can't choose. Yeah, I really can't choose. I love both. I really love both. And we love you in both the roles. Thank you so much. And Rakulpreet, Ajay sir, as a co-actor or the director? Why are you throwing me under the plane? Not the bus here. I don't think I can. I don't think I can again make a, you know, choose one. I think he's terrific, and I have to say that sir's technical brilliance is just amazing. I think I don't know how he does it. You asked that question of donning multiple hats. I was in awe while I was shooting to see how he was doing this, because it's a very difficult film to shoot. Right. I know that our media is all set to ask their questions, so we are opening the house for media. Yeah. So by the raise of hands, I guess we are taking the first question from here. Can you please have the mic? Yeah. Okay. Let's start it with the sir in blue. और एक सवाल और है इसी के साथ कि कैरी मिनेटी भी मूवी के अंदर देखने को मिले हैं और वो यूथ के बहुत ज्यादा फेवरेट हो चुके हैं इस टाइम, तो क्या उनका रोल रहने वाला है और नाम चेंज करने के पीछे का क्या रीजन था? नाम चेंज करने के पहले ये रीज़न था कि पहले हम चाहते थे मेडे हो टाइटल, बिकॉज मेडे का मतलब होता है कि जब एक इमरजेंसी एक लास्ट होप रहती है, यू कॉल मेडे कि वी आर गोइंग इन, एंड बट
लोगों को मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आएगा बेटे का मतलब. मुझे किसी पढ़े लिखे आदमी ने एक सवाल किया था कि बेटे का मतलब क्या है, जो कि काफ़ी पढ़ा लिखा था. उसने मुझसे पूछा कि क्या ये लेबर डे पे फिल्म है, तो वहाँ से बैठा गया थोड़ा. तो और रनवे 34 फिल्म की पूरी कहानी, एक्चुअली रनवे 34 अगर आप हर एयरपोर्ट पे देखें तो नंबर्ड होते हैं रनवे. तो 34 जो रनवे है उस पर कैप्टन ने क्यों लैंड करने की कोशिश की, जो कि एक इम्पॉसिबल टास्क था, जो नहीं होना चाहिए था टेक्निकली. तो कहानी उसके इर्द गिर्द है, इसलिए आई थॉट द सेकंड बेस्ट ऑप्शन वाज रनवे 34. कैरी मिनाटी इज देयर इन द फिल्म और बहुत अच्छा किया उन्होंने. आप देखिएगा तब फिर आपको पता चलेगा. हेलो सर, कनक फ्रॉम एनबीसी हिंदी न्यूज. आज सर आपसे जानना चाहूंगी, जैसे कि आप इस मूवी में एक पायलट बने हैं, तो आपने इस मूवी के लिए किस टाइप की ट्रेनिंग ली होगी? जैसे कि राहुल ने बताया कि काफी कुछ समझना पड़ा था हमारे पास ट्रेन करने के लिए. कैप्टन थे, अब इतना कुछ सीख चुके हैं, प्लेन तो थोड़ा बहुत उड़ा ही लेंगे हम लोग. लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं, लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं, बट थोड़ा बहुत मैनेज कर लेंगे. बट काफ़ी कुछ सीखना पड़ा, क्योंकि टेक्निकल टर्म्स, कौन सा स्विच कैसे उड़ाते हैं सब. एंड क्योंकि आई वॉन्ट टू कीप एवरीथिंग ऑथेंटिक, तो एक कैप्टन और ATC से भी कुछ लोगों से उनसे अपने सपोर्ट लिया, हेल्प लिया. सो यस. हेलो अजय सर, मैं राहुल जैन नमोकार चैनल से. सर मेरा आपसे सवाल है कि एक टाइम पर जो आप पायलट का रोल प्ले कर रहे हैं और उनके साथ साथ जो कोऑर्डिनेशन करना होता है, जो टीम बैठी होती है ग्राउंड पे, तो उनकी जॉब को सबसे ज्यादा टफ माना जाता था और बहुत ज्यादा प्रेशर रहता है आज भी उनके ऊपर, और ऐसी बहुत सारी दुर्घटनाएं होती रहती हैं जहां पर एक फ्लाइट क्लैश कर गई या कुछ भी. तो आपने इस चीज को कितना डीपली समझा? काफी डीपली. हमारी फिल्म में अगर आप देखेंगे तो हमारी फिल्म में जितना काम प्लेन के अंदर है उतना ATC में भी है, और ये कोऑर्डिनेशन काफ़ी है हमारी फिल्म में. तो आई थिंक एक कैप्टन के लिए और ATC दोनों के लिए आई थिंक ये बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि उनकी एक गलती भी बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम कर सकती है. और सर अमित सर के साथ आपके बॉन्डिंग कैसी रही है? बहुत टाइम बाद आपने साथ में काम किया. आप ज़्यादा नर्वस थे या सर ने, मतलब कैसा रहा उनका रोल? नहीं, वो किसी को नर्वस होने नहीं देते. वो हमारे लिए बहुत बड़े इंस्पिरेशन है जिस हिसाब से वो काम करते हैं. आप अगर राहुल से भी पूछें तो आई थिंक उस जैसी मेहनत, उन जैसी लगन हम में से किसी के पास नहीं है. और जब आप उनके साथ काम कर रहे होते तो ही इंस्पायर्स टू ट्रेन यू. सो बाकी जो मेरा उनका रापू है, मैं बचपन से उनको अच्छी तरह जानता हूँ और हमारा एक बहुत अच्छा रापू है, तो वो नर्वसनेस कहीं आई नहीं. बट या ही इज अ ग्रेट इंस्पिरेशन. हेलो सर, दिस इज सार्थक फ्रॉम एंटरटेनमेंट रिपोर्ट्स. माय क्वेश्चन इज फॉर बोथ ऑफ यू. One thing you like and one thing you tolerate about each other on set. Like and tolerate. Yes. I mean, there's everything to like about sir's way of being. I think his dedication. I just love it how passionate he is about his work. And tolerate wali aise koi baat hai nahi. So I don't think anyone. I think आप जब फिल्म देखेंगे तो आप रियलाइज करेंगे कि रकुल ने इतना अच्छा काम किया है. शी इज डन अ फैबुलस जॉब इन द फिल्म, और बहुत मुश्किल कैरेक्टर है इनका. सो दैट्स व्हाट आई लव अबाउट हर, द वे शी वर्क्स एंड द वे शी परफॉर्म्स. एंड बाकी शी इज डिसिप्लिन, शी इज ऑन टाइम, तो ऐसी कोई चीज़ थी नहीं जो टॉलरेट करनी पड़े. हेलो, राजेश फ्रॉम दिल्ली 19. सर मेरा आप दोनों से एक एक सवाल है. रकुल, पहला तो आपसे कि दे प्यार दे में आपकी जो लव एंगल था, जो भी लव एंगल था, लोगों को काफ़ी पसंद आया था, और यही वो भी थी कि मूवी इसीलिए चली थी, आप दोनों की जो लव केमिस्ट्री उसमें दिखी थी. आप फिर से एक बार आ रहे हैं दोनों एक साथ, तो क्या वही एंगल फिर से इस मूवी में भी देखने को मिलेगा? और अजय सर, आपसे एक सवाल है कि आपने पायलट के काफ़ी सवाल ट्रेलर को देख कर ऐसा लगता है, क्योंकि बच्चे भी, न्यू जनरेशन भी काफ़ी इंस्पायर्ड होती है इस तरह की, जिस तरह की पायलट की मूवी आपकी आ रही है, तो क्या नए बच्चे भी इससे इंस्पायर्ड होंगे पायलट बनने के लिए आगे आने वाले समय? थैंक यू, आपको दे दे प्यार दे इतनी पसंद आई, बट आपने ये ट्रेलर देखा तो इसमें लग नहीं रहा है कि कोई ऐसा लव एंगल होगा. इसमें खाली हमारा कॉन्सेंट्रेशन
प्लेन उड़ाने में है, बट थैंक यू सो मच एंड आई होप लोगों को जैसे दीदे प्यार दे पसंद आई थी रनवे उससे भी ज्यादा पसंद आए. क्या और आपका दूसरा सवाल, आई होप बच्चे इंस्पायर हो क्योंकि अभी वी ब्रॉट द आई मीन द एविएशन इंडस्ट्री इन गुड लाइट और ये एक इंसिडेंट 2015 का एक रियल इंसिडेंट है, तो आपको पता चलेगा कि एक कैप्टन को एटीसी वालों को सबको क्या क्या तकलीफें आती हैं, इवन पैसेंजर्स को जब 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 कोई तकलीफ हो जाए या कोई ऐसी सिचुएशन हो जाए, हाउ उस टर्बुलेंस से कैसे बेसिकली आई थिंक ये कहानी सिर्फ हवा में टर्बुलेंस की नहीं है, ज़मीन पे भी है कि आदमी की लाइफ में जब टर्बुलेंस आता है तो वो कैसे उसके थ्रू गुजरता है और कैसे उसको गोस थ्रू. Hi, this is Srishti Anand from Cinema Beast here, and my question is for Ajay sir. Sir, while directing, how easy or difficult was it for you to visualize somebody else as an actor, you as an actor? Not very difficult. As in this character, or you're asking me as in this character or other actors also? For everybody. How did you feel? No, when you're working on the script, you're working on the script as a director. So. As an actor, you keep getting prepared, and once you're working on the script, then you know exactly the way you want your other actors to be. So I think it gets very, very clear once you start imagining the film and start visualizing the film. Hello sir, this is Ishika from Hindustan Darpan. My question is to you both, that you both have worked together before. So if we talk about this movie, Runway 34, तो क्या आप दोनों के लिए यादगार मोमेंट रहा है कि इस मूवी से जो आप जिंदगी भर याद रखने वाले हैं? आई थिंक फॉर मी द फैक्ट कि मुझे अजय सर की डायरेक्शन के अंडर काम करने का मौका मिला एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली अमित जी के साथ काम करने का मौका मिला. आई थिंक फॉर मी दैट इज दीज आर टू थिंग्स दैट आई विल ऑलवेज टेक अवे बिकॉज मैंने ये पहले भी कहा है कि जब आप एक्टर बनते हैं आपका सपना होता है कि अमिताभ बच्चन सर के साथ आपको काम करने का मौका मिले एंड थ्रू दिस फिल्म आई गॉट टू शेयर हिज एनर्जी एंड यू नो स्क्रीन स्पेस विद हिम. So I'm forever grateful for that and this is something that I'll never forget. Sir, hello sir. मुझे नहीं पता क्या यादगार इस फिल्म में है. मैं तो कंटिन्यूसली काम कर रहा था और बिल्कुल वक्त ही नहीं मिल रहा था ये सोचने का कि क्या यादगार है क्या यादगार नहीं है. नॉट अ वेरी ईजी फिल्म टू शूट. सो हेक्टिक से ज़्यादा एक तरीके से बहुत ही शूट करने के लिए, जैसे आप अगर कॉकपिट भी देखेंगे तो इतने छोटे से कॉकपिट में इतना ड्रामा क्रिएट करना और काफ़ी कुछ विजुलाइज करना, I think it was very challenging. So I was just into work. Okay, sir. Hello, sir. Hello, sir. मैं अपना News 85. सर, गौतव डायरेक्टर, खुद डायरेक्ट करना कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? I think उसका जवाब मैंने अभी दिया. Hello, sir. Hello, Rakul. अच्छा देवकुल सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है, like when the savior becomes a culprit, is it generalized term for the captain of the ship? For the pilot, or was there some particular incident in the film? There is a particular incident in the film. The film also has a kind of a mystery, which I wouldn't want to reveal right now. When the savior becomes the culprit, but why does he become the culprit? So for that, you need to watch the film, and till the end of the film, you will think that you will not be sure that is he the savior or the culprit. Hi sir, this is Pari from Magnetic Media. मेरा सवाल आप दोनों से है. कि जब ये मूवी आप लोग कर रहे थे एज एन पायलट, आपने ये रोल किया है अजय सर, तो ऐसे कौन से सबसे ज्यादा टफ मोमेंट आपको लगा कि पायलट की लाइफ में भी होता है जिससे वो सबसे ज्यादा एक स्ट्रगल करता है? आई थिंक जैसा कि ट्रेलर में कहा कि देखा आपने कि जब एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे इट्स एन इम्पॉसिबल सिचुएशन, टू ऑर डाई सिचुएशन, तो उस समय इतने सारे डिसीशंस लेना, क्योंकि आपकी एक डिसीशन भी अगर गलत हो जाए तो आपकी जान, आपके पैसेंजर्स सबकी जान जा सकती है, तो आई थिंक वो डिसीशंस लेना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है उस वक्त, बिकॉज वो डिसीशन आपका आखिरी भी हो सकता है. एंड रकुल मैम, आपका कौन सा सबसे हार्ड मोमेंट रहा इस मूवी जो आपको सबसे ज़्यादा टफ लगा करने के लिए? I wouldn't say tough laga, but I would definitely say challenging, exciting. जैसे सर ने कहा कि जो कॉकपिट है वो बहुत छोटा था और उस कॉकपिट के अंदर हम लोग मल्टीपल कैमराज के साथ काम कर रहे थे. देयर वर अबाउट 7 कैमराज इंक्लूडिंग अ जिमी जिम,
and then to recreate, to create turbulence, to create that atmosphere of fear, panic, tension. लेकिन आप रियली प्लेन में नहीं है, लेकिन आप बिहेव कर रहे हैं कि आप प्लेन. सो आई थिंक दैट वॉज वेरी चैलेंजिंग, बट इट वॉज नॉट डिफिकल्ट. इट वॉज समथिंग विच चैलेंज्ड अस एंड वी वर एक्साइटेड टू डू इट. थैंक यू. हेलो सर, राजेश सर इधर. सर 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 सर, मेरा सवाल है कि आपने फिल्म को डायरेक्ट किया है, तो हम जानना चाहते हैं कि रकुल जी को जब आपने डायरेक्ट किया होगा तो क्या इनकी तरफ से आपको कुछ परेशानी आई, और रकुल जी से मेरा है कि क्या आपने जो है कि जो इनको इन्होंने डायरेक्ट किया देवगन साहब ने, तो आपको उस समय मतलब कुछ परेशानी लगी कुछ इनके समझाने में कुछ है? आप मुझे बताओ कुछ ऐसी मूवमेंट भी हो, हम दोनों में से किसी एक को परेशानी तो हम इधर बोलेंगे. पहली बात तो दो बोलेंगे नहीं, दूसरी बात ये है कि बिल्कुल परेशानी नहीं आई. अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि आप जब फिल्म देखेंगे तो रकुल का जो कैरेक्टर है बहुत ही मुश्किल था, एंड द वे शी इज डन इट आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे. तो आप फिल्म देखिए उसका. अजय सर, स्ट्रेट या sir, a compliment and a question for you. Compliment is that we loved your performance in RRR. Your screen time was less, but your impact was huge in the movie. Thank you. And the question is, the movies from South are doing very well in North. Audience from the North are liking it. But if I compare Bollywood movies going to the South, the audience is not that much. They are liking it nowadays because the impact of the South movies are huge, especially. Nothing ke yahan ki films bahar nahi ja rahi hain because. किसी ने अटेम्प्ट नहीं किया मुझे लगता है. सो बड़ी स्ट्राइड टू रिलीज नॉर्थ आई वुड से फिल्म डाउन डाउन साउथ एट अ बिग स्केल. अगर कभी कोई कोशिश करेगा तो जरूर होगा. दे आर ऑल्सो देयर फिल्म्स आर गुड, दे आर डूइंग वेल हियर. हमारी फिल्में भी चल रही हैं एंड दे प्लान इट कि हमको नॉर्थ में भी रिलीज करनी, तो दैट्स व्हाई दे टेक एक्टर्स फ्रॉम द नॉर्थ ऑल्सो. दे प्लान द स्क्रिप्ट अकॉर्डिंगली के वो पैन इंडिया चले. Final question, who is your favorite actor from South, if you can tell us? I think all are very good. They are all fabulous actors. Hello, sir. We are just taking last one question from the media. Yeah, please go on. Yes. Hello, sir. Sir. Yeah. Ajay sir, jaisa ki hume pata hai ki ye jo story hai, starting mein aapne ye story drop ki thi aur corona ke time pe ye lagbhag drop nahi kar rahi thi. To ye kaise matlab runway par clean kaise aaya aapka wapas? Drop nahi ki thi. जब भी मैंने स्टोरी सुनी थी तो मुझे बहुत पसंद आई थी, लेकिन उनको मैंने राइटर्स को कहा था कि मुझे कुछ चेंजेस चाहिए, जितना मैंने उनको बताया था. और उसके बाद मैं बिजी हो गया, फिर कोरोना हो गया. तो कोरोना में जब हम बैठे हुए थे तब मुझे याद आया कि यार ये कहानी पे हमने काम किया था, तो उनको वापस भी बुलाया. दैट इज व्हाट हैपेंड. हाय अजय सर, so my question is that whenever we make a film, we do a bit of research. So what kind of a research went into this film? Did you speak to the pilot? Did you speak to the passengers? I just told you about that we had captains on our team. We had ATC people on our team. We did a lot of homework and research, and obviously we are inspired by the incident, but we've dramatized it for sure. Hello, sir. Shweta, Sahara, so this is definitely going to be the last question. Shweta, hi, where are you? Okay, that's the last question. All right. Hello, sir. Shweta, Sahara, Samay News Agency. एक last सवाल है, जैसा कि बता रहे हैं. तो सर, सवाल मेरा ये है कि तमाम वो जो रियल पायलट्स हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे उनके लिए, ताकि और भी जो यूथ है देश की सेवा के लिए अपना योगदान दे. जी, I think pilots बहुत कमाल का काम करते हैं. हम को कोई हक नहीं है उनको मैसेज देने के लिए. बहुत ही रिस्पॉन्सिबल है हमारे कैप्टन्स दुनिया भर के, तो उनको कोई मैसेज देने की ज़रूरत नहीं. बट दे वर्क इज़ वेरी वेरी टफ. जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि हर सिचुएशन में उनको उनका डिसीजन फाइनल डिसीजन होता है, और एक भी गलत डिसीजन से हम सब भी जाने जा सकते हैं. सो आई थिंक हैट्स ऑफ टू देम जैसे वो काम करते हैं.